मैं डॉक्टर सुषमा थापा। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कमला दीवान। आज वो हमें कलर थेरेपी के बारे में बताएंगी। डॉक्टर कमला दीवान, ये कलर थेरेपी है क्या चीज़? कलर थेरेपी में हम नॉर्मल कलर्स जो हमारे स्केच पेन के कलर्स होते हैं या वाटर कलर्स होते हैं, उनको यूज़ करके हम अपनी प्रॉब्लम्स की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। वैसे तो आप घर में अगर आपके टर्मरिक होता है या मेहंदी होती है या कोई रेड कलर के फ्लावर्स होते हैं, तो उनके साथ भी आप नेचुरल कलर्स के साथ भी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। लेकिन स्केच पेन्स जो होते हैं वाटर कलर्स के, उनको आप यूज़ करके एक स्पेसिफिक पॉइंट्स पे अगर जब लगाएं तो उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। आज हम एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे, जो है एसिडिटी। उसके बारे में कैसे कलर थेरेपी आप इस्तेमाल कर सकते हैं? हाँ। क्या रंग इस्तेमाल होएगा, कहाँ आप डालेंगे, कितनी देर के लिए डालेंगे और कौन सी जगह पे डालेंगे? हाँ, आप बताना चाहेंगे? या एसिडिटी की प्रॉब्लम तो बहुत से लोगों को होती है और ये मैंने अपने ऊपर भी आजमा के देखा है कि जब भी एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तो मैं अपने हाथ के ऊपर, मैं आपको शो करके दिखाती हूँ कि अपने हाथ के ऊपर मैं एक स्पेसिफिक पॉइंट है जहाँ पे मैं ग्रीन कलर का यूज़ करती हूँ। ठीक है, जैसे कि आप मेरा हाथ देख सकते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि सभी लोग अपनी जो रिंग फिंगर है, लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर को आप नॉर्मल तरीके से मोड़िए। जब आप मोड़ेंगे तो जिस पॉइंट पे ये टच कर रहा है हमारी पाम को, उस पॉइंट पे वो हमारा एक चक्रा है, उसके ऊपर हम ग्रीन कलर का एक डॉट लगा देते हैं और इसको हम एक थोड़ा डार्क कर देते हैं। ग्रीन कलर से जो हमारी एसिडिटी है वो कंट्रोल होती है। ये आप 5 से 6 घंटे तक लगा सकते हैं और यदि आप काम कर रहे हैं तो जब धुल जाए तो आप इसे दोबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है कफ एंड कोल्ड की, उसके लिए हम कैसे कलर थेरेपी इस्तेमाल कर सकते हैं? हाँ, ये आपने आज बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि आजकल देखिए कोरोना के डर से सभी लोग बहुत परेशान हैं। ज़रा सा भी किसी को खांसी जुकाम या कुछ भी गला खराब होता है तो हम सोचते हैं कि कहीं कोरोना तो नहीं हो गया। तो ऐसे में हम अपने आप के बचाव के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्रीटमेंट प्लस प्रिवेंशन। वो क्या है कि हमारी जो ये इंडेक्स फिंगर है और स्मॉल फिंगर है, मैं आपको अपने हाथ में ही करके दिखाती हूँ कि अगर हम अपने तीनों जॉइंट्स पे डिफरेंट कलर्स लगाते हैं, इंडेक्स फिंगर और स्मॉल फिंगर पे, तो हमारा काफ़ी हद तक इससे बचाव हो जाता है। जैसे कि इंडेक्स फिंगर के ऊपर के फर्स्ट जॉइंट पे मैं आपको दिखाऊंगी कि हम अपने जॉइंट के ऊपर ब्लैक कलर लगाते हैं और ये चारों तरफ से हमारे जॉइंट को कवर कर लेता है। ये देखिए आप, ब्लैक कलर मैंने यहाँ पे फर्स्ट जॉइंट पे लगा दिया। इसको हम वाता जॉइंट कहते हैं। और बी, दिस इज फॉर फीवर या कोई भी इन्फेक्शन जब हो जाती है तो हम इसको ब्लैक कलर लगा देते हैं। और सबसे नीचे जो है जॉइंट, वहां पे हम ब्लू कलर लगा देते हैं। इस ब्लू कलर से आपका कफ एंड कोल्ड कंट्रोल होता है। और बीच में, और अगर तेज बुखार हो तो हम बीच वाले जॉइंट के ऊपर ये ग्रीन कलर का इस्तेमाल करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये भी हम चारों तरफ अपने जॉइंट पे इंडेक्स फिंगर और छोटी वाली फिंगर पे सेम तरीके से सेम कलर लगाएंगे। दोनों हाथों में आप लगा सकते हैं। लेकिन यदि आप सोचते हैं कि आपका राइट हैंड काम करने के लिए यूज होता है तो आप उसे लेफ्ट हैंड में भी लगा सकते हैं। सबसे अच्छा समय लगाने का शायद रात में हो सकता है, जब आप सो जाते हैं कलर को लगा के और आपको हाथ नहीं धोने, तो नाइट टाइम माइट बी द बेस्ट टाइम। हाँ, आई थिंक दैट इज द बेस्ट टाइम, बिकॉज उस टाइम आपके कलर्स काफी देर तक रह जाएंगे, 5-6 घंटे तक रह जाएंगे। हाँ, वैसे तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर किसी को कोई परेशानी होती है या हेडेक होता है तो वो अपने उस वक्त हाथ धो सकता है। थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग। फिर मिलेंगे आपसे और कॉमन प्रॉब्लम्स के बारे में। डॉक्टर कमला दीवान से बात करेंगे कलर थेरेपी पे, एक्यूप्रेशर पे। प्लीज वॉच आवर वीडियो।